अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रहबर फाउंडेशन और सफ़ावतुल माल के इश्तराक से बतारीख 22 मार्च 2022 प्रेसिडेंट गार्डन फंक्शन हॉल इलाका टोली चौकी में हैदराबाद के मंदरज झैल इलाकों के मुस्तहिकीन में बाद तहकीक 150 सिलाई मशीनों की तकसीम अमल में आई ताकि उसके ज़रिए अपने माशी हालात को वो मुस्तहकम कर सकें। टोली चौकी, गोलकुंडा, बाबानगर, झिर्रा, किशनबाग वगैरह इलाकों में सर्वे किया गया और मुस्तहिक अफराद की तहकीक की गई और उन्हें फहरिस्त में शामिल किया गया। वाज़ेह हो कि इससे कबल इलाका बोराबंडा में 125 और चंपापेट में 120 अफराद में सिलाई मशीनें तकसीम की गई थीं। अब तक तकरीबन 28 लाख रुपए से ज़ायद मालियती सिलाई मशीनों की तकसीम अमल में आ चुकी है। इसके अलावा ठेला बंडियों की तकसीम का सिलसिला भी जारी है। अब तक 1 करोड़ 15 लाख रुपए मालियती तकरीबन 800 ठेला बंडियों की तकसीम अमल में आ चुकी है। आइंदा भी तकसीम का मंसूबा है।